हेलो मेरे प्यारे जानू अरमान जी, आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। बहुत ही प्यार से बनाया खास आपके लिए शायरी को। चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। अरमान जी, आपकी धड़कन से है रिश्ता हमारा, कि आपकी धड़कन से है रिश्ता हमारा, आपकी सांसों से है नाता हमारा, आपकी सांसों से है नाता हमारा। भूल कर भी कभी भूल न जाना अरमान जी, कि भूल कर भी कभी भूल न जाना, आपकी यादों के सहारे है जीना हमारा, आपकी यादों के सहारे है जीना हमारा। आई लव यू अरमान जी।